आत्मा नमस्ते। नए साल की बहुत बहुत मुबारकबाद आपको। ये साल आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा उन्नति का रहे, आप लोग स्वस्थ रहें, खुश रहें और खूब तरक्की करें। और थोड़ी सी सर्दी बढ़ गई है नया साल जब से आया है, और इस सर्दी बढ़ने में सबसे पहले जो बीमारी हमको जकड़ती है वो होती है खांसी कफ। बच्चा हो या बड़ा हो, कोई भी हो, सबसे पहले इसी से शुरुआत होती है। और आज का मेरा वीडियो इसी के ऊपर है। मेरा नाम है अरहटिक योगी राजीव। ये है मेरा चैनल लिव हेल्दी विदाउट मेडिसिन। आइए दोस्तों शुरू करते हैं। जैसा कि हम लोग बात कर रहे थे, खांसी कफ छोटी सी समस्या है, पर इससे बहुत दुष्प्रभाव हो जाते हैं। पूरा शरीर ढीला हो जाता है, आदमी परेशान हो जाता है, और खांसी से शुरुआत होने के बाद उसको बुखार और बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। खांसी के लिए हमको जिन चक्रों पे काम करना है वो है, एक तो सोलर चक्र, एक हमारा थ्रोट, एक सेकेंडरी थ्रोट और जॉ माइनर चक्र। इन सारे चक्रों पे हमको काम करना है, और सबसे ज़्यादा हमको काम करना है थ्रोट और सेकेंडरी थ्रोट और लंग्स में। इन सारी चीज़ों को हमको क्लीन करना है और एनर्जाइज करना है। इनको क्लीन और एनर्जाइज करने से पहले आप उस आदमी की जनरल स्वीपिंग भी करिए, जिससे अगर और कहीं कोई नेगेटिविटी हो वो भी दूर हो जाए। और इन सब चक्रों को एनर्जाइज और क्लीनिंग करने के बाद आपको क्या करना है, आपको उसको प्रोटेक्शन लगाना है, शील्ड लगानी है। मैंने आपको पहले भी बताया था, शील्ड 3 दिन के लिए रहती है। 3 दिन के बाद आप उसकी शील्ड कंटिन्यू कर सकते हैं। दोस्तों, किसी भी लेवल की खांसी है, किसी भी व्यक्ति को खांसी है, चाहे उसकी एज कुछ भी हो, अगर आप ये प्रोटोकॉल अप्लाई करते हैं तो उसकी खांसी 24 घंटे में ठीक हो जाती है, और इस लेवल पे आ जाती है कि वो ठीक होने लग जाती है बिना किसी दवाई, बिना किसी कफ सिरप के। ये मैं आपको विश्वास के साथ कह रहा हूँ, आप इस चीज़ को अप्लाई करिए। प्राणिक हीलिंग बहुत ही शानदार चीज़ है, आप इसको ज़रूर अप्लाई करिएगा। और एक बात और, रोज़ 11 से 12, जैसा आप लोगों को पता है कि मैं फ्री हीलिंग करता हूँ, आप उस समय भी मुझे कॉल कर सकते हैं। कैसे सोलर को, जॉ माइनर चक्रा को, थ्रोट को क्लीन करना है, एनर्जाइज करना है, कैसे प्रोटेक्शन लगानी है, इन सब के लिए आपको सिर्फ एक काम करना है। आपको मेरा जो नंबर डिस्प्ले हो रहा है उस पर कॉल करना है या मुझे व्हाट्सएप करना है, मैं आपको इसका उत्तर दूंगा। दोस्तों, मेरा सिर्फ एक ही उद्देश्य है कि आप लोग स्वस्थ रहिए, खुश रहिए और उन्नति करते रहिए। धन्यवाद।